आदमी गड्ढे को देखता है और हैरान हो जाता है क्योंकि पानी उधर उथल कर रहा था। जैसे कि वह खोल रहा हो, घबरा कर वह खड़ा हो जाता है और खतरे को देखते हुए वह वहाँ से भागने लगता है। भागते समय बहुत ही तेजी से पानी उछलता है और पानी की लहर की तरह उसके ऊपर गिरता है। अत्यधिक ठंड होने के कारण वह पानी तुरंत ही उसके शरीर पर जम जाता है। वह ठंड से कांपते हुए अपनी बाल्टी की तरफ देखता है तो उसमें उसे एक मछली दिखती है, जिसे देख वह काफी खुश होता है। शायद वह उस पानी के उछाल के साथ आई। बहुत दिनों से भूखा हुआ आदमी अपने घर लौटता है और खाना बनाने की तुरंत तैयारी करने लगता है। वह जल्दी जल्दी तैयारी कर रहा था, तभी उसके पीछे से लड़की की एक आवाज आती है। वह लड़का उसे जवाब देता है, लेकिन जब पीछे मुड़कर देखता है तो कोई नहीं था और वह मछली को देखकर डर जाता है। वह धीमे से टेबल के ऊपर आता है और उस मछली को देखता है। वह मछली ही थी जो उससे लड़की की आवाज में बात कर रही थी। मछली उसे अपनी कहानी सुनाना शुरू कर देती है। लड़का लेटकर